السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفزتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ليس نهي ہے عليكم تم پر، علا کا مطلب ہوتا ہے پر، کم تم، علیکم تم پر، جناح گناہ، تم پر گناہ نہیں ہے، ان تبتغوا یہ کہ تم تلاش کرو، فضلا فضل، من ربکم تمہارے رب کی طرف سے، اس میں تم پر کچھ گناہ نہیں کہ حج کے دنوں میں اپنے پروردگار کا فضل اور کرم تلاش کرو. فَإِذَا أَفَزْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ، بس جب أَفَزْتُم تم لوٹ آؤ، مِّنْ عَرَفَات عرفات سے، فَاذْكُرُوا اللَّهَ بس تم اللہ کو یاد کرو، اللہ کا ذکر کرو، عِندَ پاس، الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ مَشْعَرِ حرام کے پاس، جب تم عرفات سے نویں ذی الحجہ یا نویں تاریخ کی شام کو لوٹو تو مزدلفہ میں آ کر اللہ کی یاد کرو، وَذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ تم اس کو یاد کرو جیسا کہ هَدَاكُمْ اس نے تم کو ہدایت دی کیا، رہنمائی کی تمہاری، جیسے اللہ نے تم کو بتلایا اسی طرح اس کو یاد کرو، وَإِن كُنْتُمْ اور تحقیق تھے تم، من قبل ہی اس سے پہلے، لمن الطالین گمراہوں میں سے، اس سے پہلے تو تم گمراہ تھے. لیس علیکم جناح تم پر گناہ نہیں ہے کہ تم اللہ کا فضل، اپنے رب کا فضل حج کے دنوں میں تلاش کرو. فَإِذَا أَفَزْتُم مِّنْ عَرَفَات اور ہاں جب تم عرفات سے لوٹو، میدان عرفات سے مزدلفہ میں جاؤ، تو فذکر اللہ تم اللہ کو یاد کرو، عند المشعر الحرام مشعر حرام کے پاس، اور اللہ کو اسی طرح یاد کرو جس طرح اس نے تمہیں ہدایت کی ہے، اور اس سے پہلے تو تم گمراہ تھے. اب اس آیت میں فضل سے مراد، یعنی تبتغوا فضلا من ربکم، حج کے دنوں کی بات ہو رہی ہے. پیچھے ہم حج کے بارے میں پڑھا ہے، تو اس میں حج میں اللہ تعالیٰ کا فضل تلاش کرنے سے مراد خرید و فروخت ہے. اگر کوئی خرید و فروخت کرنا چاہتا ہے، کوئی سامان بیچنا یا خریدنا چاہتا ہے، تو ان کے لیے کرنا جائز ہے. اصل میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ لوگ ایام حج کو، یعنی حج کے دنوں میں، ذکر الہی کے ایام سمجھتے. وہ کہتے صرف اس میں اللہ کا ذکر ہی کرنا، اس میں دنیاوی کام کرنا جائز نہیں ہے، اس لیے ان میں کسب معاش کو گناہ خیال کرتے، یعنی روزی کمانے کو گناہ خیال کرتے. تو اس وقت پھر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی کہ حج کے دوران خرید و فروخت منع نہیں ہے، بلکہ یہ مال و دولت بھی اللہ کا فضل و کرم ہے، اس لیے روزی کمانا منع نہیں ہے. ابن کثیر اور شوکانی نے روایت کیا ہے. فَإِذَا أَفَزْتُم مِّنْ عَرَفَات پس جب تم عرفات سے، یعنی نویں تاریخ کو شام کے وقت عرفات سے لوٹو. عرفات جو ہے میدان ہے جس میں حاجی
जाके ठहरते हैं और हज पढ़ा जाता है, तो उस मैदान से जब तुम लौट कर मुजदलफा जाओ तो फ़ज़कुरुल्लाह, तुम अल्लाह को याद किया करो मशारे हराम के पास। इससे मुराद 9 ज़िलहज्जा को अरफात में वकूफ करना, यानी वहाँ पे ठहरना, जवाले आफताब से लेकर गुरुबे शम्स तक, यानी सूरज गुरूब होने तक मकाम अरफात पे ठहरना, हज का सबसे बड़ा रुकन है। और मशारे हराम से मुराद मुजदलफा है। हरम के अंदर होने की वजह से इसे अल हराम कह दिया गया है। अरफात से लौट कर हुज्जाज रात यहाँ बसर करते हैं, यानी मुजदलफा में ठहरते हैं, और सुबह की नमाज अंधेरे में पढ़ कर, यानी पहले टाइम पढ़ कर कुर्बे तलुए आफ्ताब तक जिक्र इलाही में मशगूल रहते। तो लिहाजा मुजदलफा में भी अल्लाह को याद करना है, जिक्र अज़कार ज़्यादा से ज़्यादा करना। अल्लाह ताला ने हदायत की है कि जिस तरह तुम्हें बताया गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, उसी तरह तुम उसको अल्लाह को याद करो। सुम्मा अफीदू मिन हैसु अफाद अन्नास, सुम्मा फिर अफीदू लौटो तुम, मिन हैसु उस जगह से, अफाद अन्नास जहाँ से लौटते हैं लोग, यानी जिस जगह से लोग लौट कर आते हैं उसी मकाम से तुम भी लौटो। वस्तग़फिरुल्लाह और अल्लाह से बख्शिश तलब करो, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला गफूर रहीम बख्शने वाला रहम करने वाला है। एक और बात यह है कि उसी मकाम से लौटो जहाँ से सब लोग लौटते हैं, और अल्लाह से अपने गुनाहों की बख्शिश मांगो, बेशक वो बख्शने वाला रहम करने वाला है। अरफात का मैदान हरम की हदूद से बाहर है। मुजदलफा जो है वो हरम में शामिल है, इसलिए कुरैश मुजदलफा से आगे ना जाते। उनको अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि सब लोगों के साथ अरफात में पहुँच कर लौटना ज़रूरी है, यानी पहले अरफात में जाओ, मैदान अरफात से होकर फिर मुजदलफा वापस आओ। तो यहाँ अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि तुम वहीं जाओ जहाँ से लोग लौट कर आते हैं, वहीं से तुम भी लौट कर आओ, और अल्लाह ताला से बख्शिश मांगो, कोई कमी कुताही हो जाए तो अल्लाह से तौबा करो, गुनाहों की बख्शिश मांगो, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला रहम करने वाला है। फ़इदा क़ज़ैतुम मनासिककुम फ़ज़्कुरुल्लाह कज़िक्रिकुम आबाअकुम औ अशद्द ज़िक्रा। फ़इदा पस जब क़ज़ैतुम, तुम जब तुम अदा कर चुको, क़ज़ैता अदा कर लेना, पूरा कर लेना, मनासिककुम तुम्हारी इबादतें, यानी तुम अपनी इबादतें जो हैं उनको पूरा कर लो, फ़ज़्कुरुल्लाह बस तुम अल्लाह को याद करो, कज़िक्रिकुम जिस तरह के तुम याद करते थे आबाअकुम अपने बापों को, औ या फिर अशद्दा उससे भी ज़्यादा ज़िक्रा याद करना। फिर जब हज के काम पूरे कर चुको तो जिस तरह जाहिलियत के ज़माने में अपने बाप दादों को याद करते थे, उतना ही बल्कि उससे भी ज़्यादा अल्लाह को याद करो। फ़मिनन्नासी पस लोगों में से बाज़, मन यकूलू जो कहते हैं, रब्बना ए हमारे रब, आतीना हमें अता कर, फिर दुनिया दुनिया में, यानी हमें दुनिया में जो कुछ है सब कुछ अता कर, वमा लहू फिल आखिरह और उनके लिए आखरत में उसके लिए कुछ नहीं है, वमा और नहीं है लहू उसके लिए, फिल आखिरती आखरत में, मिन खलाक कुछ भी हिस्सा। और लोगों में से बाज़ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं, परवरदिगार हमारे, हमको जो दुनिया है दुनिया में ही दे दे, यानी जो कुछ देना है दुनिया में अता कर दे, उनका आखरत में कोई हिस्सा ना होगा। फ़इदा क़ज़ैतुम मनासिका पर जब तुम हज के काम पूरे कर चुको तो अल्लाह को याद करो जिस तरह तुम अपने आबाओ अजदाद को या इससे भी ज़्यादा
याद करते थे जिस तरह तुम अपने बाओ अजदाद को याद करते थे, या इससे भी ज़्यादा तुम अल्लाह को याद करो। कहते हैं कि इस्लाम से पहले अहले अरब जो हैं हाज से फारिग होते तो मीना में मेला लगाते और अपने आबाओ अजदाद का खूब तذکرہ करते, उनके करतब दिखाते कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में क्या क्या काम किए, उनका जिक्र करते, उनकी खूबियाँ याद करते और एक दूसरे को किस्से सुनाते। तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि इस तरह जिक्र इलाही किया करो, यानी जिस तरह तुम उनको बैठ के उनके फसाने बताते हो एक दूसरों को, तो इससे भी ज़्यादा औ अशद्दा जिक्रा, या उससे भी ज़्यादा अल्लाह ताला को याद किया करो, क्योंकि अल्लाह ताला ज़्यादा हक रखता है उसको बहुत ज़्यादा याद किया जाए। यानी हाजी जो हैं हज के दिनों में जाएं तो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी दुनिया की जो यादें हैं, जो पीछे फैमिली है उनको याद करने के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह को याद करें, क्योंकि वो दिन इतने ख़ास होते हैं इबादत के लिए कि अल्लाह ताला को ज़्यादा से ज़्यादा याद करना चाहिए। वो किस तरह से याद करेंगे? ज़िक्र अज़कार करके। फ़मिन अन्नासि मन यक़ूलु रब्बना, अब अल्लाह ताला ने ज़िक्र के बाद अल्लाह को याद करने के बाद फरमाया, दुआ का तरीका बताया कि दुआ जब बंदा करे तो यही नहीं कि बस दुनिया ही मांगे, क्योंकि हज के साथ दुआ का बड़ा गहरा ताल्लुक है। तो हज के दिन जो हैं एक तो इबादत के लिए ख़ास हैं और दूसरा जो है इसमें दुआ ज़्यादा से ज़्यादा करनी चाहिए, और अल्लाह ताला दुआ का तरीका बता रहे हैं कि ये नहीं कि सारा कुछ दुनिया के लिए ही मांग लिया जाए बल्कि आखरत के लिए भी। तो इस आयत में अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि जो शख्स सिर्फ कहता है कि ऐ मेरे रब मुझे दुनिया अता कर दे, दुनिया की माल अता कर, दुनिया की भलाई अता कर, औलाद अता कर, सिर्फ दुनिया के लिए मांगता है, आखरत में उसके लिए कोई भी हिस्सा नहीं होगा। वमिनहुम मन यकूलु रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना वक़िना अज़ाबन्नार, और बास उनमें से ऐसे हैं मन यकूलु जो कहते हैं रब्बना ए हमारे रब, आतिना हमें अता कर, फिद दुनिया दुनिया में, हसना नेकी, व फिल आखिरा और आखरत में, हसना नेकी, वकीना आदाब अन्नार और हमें बचा ले आग के आज़ाब से। और बास ऐसे हैं जो कहते हैं ऐ परवरदिगार हमारे, हमको दुनिया में भी भलाई दे और आखरत में भी भलाई दे और हमको दोजख के आज़ाब से बचा। अब पहले अल्लाह ताला ने बताया कि कुछ लोग ऐसे हैं जो सिर्फ दुनिया मांगते हैं लेकिन आखरत में उनके लिए कोई भी हिस्सा नहीं होगा, लेकिन बाज़ ऐसे हैं जो अपनी दुआ में क्या करते हैं दुनिया भी की दुनिया की भलाइयाँ भी और आखरत की भलाइयाँ भी मांगते हैं। तो अल्लाह ताला से क्या कहते हैं, अल्लाह हमें आग के आज़ाब से बचा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ जो है रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनत व फिल आखिरति हसनत व क़िना अज़ाबन्नार, ये बहुत ज़्यादा दुआ मांगते, नमाज में भी पढ़ते, और इसके अलावा जो है हज के दिनों में ख़ास कर जब तवाफ़ करते तो उस वक्त ये दुआ जो है बहुत ज़्यादा पढ़ा करते। इन्हें तवाफ़ के वक्त रुकने यमानी और हजरे अस्वद के दरमियान में ये दुआ पढ़ना सुन्नत है। तो लिहाजा हजरे अस्वद और रुकने यमानी के दरमियान जो हिस्सा है उसमें बजाय खुद से जो घड़ी हुई दुआएं हैं, खुद साख्ता दुआएं हैं, वो पढ़ने की बजाय ये जो सुन्नत तरीका है ये दुआ याद कर लें और इसको पढ़ना चाहिए। और इसी तरह एक हदीस में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज और आम औकात में भी ये दुआ कसरत से किया करते थे। ये एक नहायत एक जामे दुआ है, इसमें दुनिया की भलाई भी और आखरत की भलाई भी है। दुनिया की भलाई से मुराद जो है सेहत, वसअत रिज़क है, इल्मे दीन और इबादत इलाही की तौफीक है। और आखरत की भलाई से मुराद जो है आखरत की भलाई में दोजख से निजात, जन्नत और अल्लाह ताला की रज़ा का हुसूल और हिसाब में आसानी वगैरह दाखिल हैं। तो इसलिए ये दुआ, इसमें सारी चीज़ें आ जाती हैं, दुनिया और आखरत दोनों। तो ये दुआ हमेशा करनी चाहिए। उलाइक लहुम नसीबुम मिम्मा कसबू,
यही वो लोग हैं, उनके लिए नसीबुन हिस्सा है, मिम्मा उस चीज़ से कसबू जो कमाया उन्होंने। यही वो लोग हैं जिनको उनकी कमाई में से कुछ हिस्सा मिलेगा। वल्लाहु सरीउल हिसाब, अल्लाह बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है। वस्कुरुल्लाह फी अय्यामिम मअदूदा, वस्कुरुल्लाह तुम याद करो अल्लाह को, फी अय्यामिन दिनों में, मअदूदा गिनती के दिनों में, यानी चंद जो गिनती के दिन हैं उसमें अल्लाह को याद करो। फमन तअज्जला, बस जो कोई जल्दी करे, फी यौमैनी दो दिनों में, फला इस्मा बस नहीं है गुनाह, अलैहि उस पर। वमन तअख्खरा, बस जो कोई लेट करे, ताखीर करे, फला इस्मा बस नहीं है गुनाह, अलैहि उस पर। लिमन तक़ा, यानी उस शख्स पर जो कोई डर गया। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह से डरा और परहेज़गारी इख्तियार की। वालमू, और तुम जान लो, अन्नकुम बेशक तुम, इलैही तुहशरून अल्लाह ही की तरफ लुटाए जाओगे। और गिनती के चंद दिनों में अल्लाह की याद करो, अल्लाह को बहुत ज़्यादा याद करो। यानी चंद गिनती के दिन कौन से हैं? इनसे मुराद अय्याम तशरीक़, यानी 11, 12 और 13 ज़िलहज्जा के दिन मुराद हैं। इन अय्याम में ज़िक्र इलाही ये है कि रमी हिजार के वक्त जब पत्थर मारे जाते हैं, उस वक्त हर कंकर के साथ बुलंद आवाज़ से तकबीर कही जाए, और आम औकात खुसूसन फ़र्ज़ नमाज के बाद तकबीरात और ज़िक्र इलाही में मशगूल रहा जाए। सही बुखारी में है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने खैमे में और चलते फिरते और नमाज़ों के बाद बुलंद आवाज़ से तकबीरात पढ़ते। इसी तरह एक और हदीस है, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अय्यामत तशरीकी अय्याम उकुलियों व शुरुबियों व दिक्रिल्ला, के तशरीक के दिन जो हैं, यानी 11, 12 और 13 ज़िलहज्जा, 11, 12, 13 ज़िलहज्जा ज़िक्र इलाही के दिन हैं और खाने पीने के दिन हैं। तो गोया अरफात के दिन सुबह की नमाज से तकबीरात को शुरू किया जाए, योम अरफा में सुबह की नमाज से तकबीरात शुरू की जाएँ, और तशरीक के आखिरी यानी 13 तारीख की नमाज असर तक जो है तकबीरात कही जाएँ। और तकबीरात हैं क्या? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। इसका तर्जमा क्या है? अल्लाह ही बहुत बड़ा है, अल्लाह ताला का कोई शरीक नहीं, और उसी के लिए तारीफ है। फमन तअज्जला, बस जो कोई जल्दी करे, फी यौमैनी दो दिनों में, फला इस्मा अलैह, फिर जो शख्स जल्दी करके दो ही दिन में मीना से चल दे तो उस पर कुछ गुनाह नहीं है। यानी 11 और 12 को दो दिन में रमी करना, कंकर मारना जायज़ है, और अगर कोई ताखीर करे, यानी वमन तअख्खरा फला इस्मा अलैह, जो कोई ताखीर करे यानी 3 दिन में मीना में ठहरे, तो ये भी जायज़ है, बशर्ते कि इंसान के दिल में तक्वा हो। यानी असल चीज़ क्या है? लीमानित तक्वा, जिसके दिल में तक्वा हो, और मनासके हज खुलूस से अदा करे। वत्तकुल्लाह वालमू, और तुम अल्लाह से डर जाओ और जान लो, अन्नकुम इलैही तुहशरून, तुम सबको अल्लाह की तरफ इकट्ठा किया जाएगा।